अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम सिग्मा मोटर स्पोर्ट्स पे आए हुए हैं एक नई वीडियो लेके। आज जिस प्रोडक्ट की हम वीडियो बनाने लगे हैं ये जोंक्शन की बाइक है। जोंक्शन एक चाइनीज़ ब्रांड है, इसके प्रोडक्ट्स बहुत अच्छी हैं। तो चलते हैं रिव्यू की तरफ। तो आज हम जिस बाइक का रिव्यू कर रहे हैं वो है जोंक्शन साइक्लोन RX-1। बेसिकली ये एक टूरिंग बाइक है, इसको हम टूरिंग कैटेगरी में कंसिडर कर सकते हैं। सबसे पहले इंजन साइज़ की बात कर ली जाए तो 200 सीसी सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड इंजन है विद जापानी कार्बोरेटर, और इसकी फ्यूल एवरेज बहुत अच्छी है। बात कर ली जाए तो हेडलाइट बहुत ही प्यारी और साथ ही DRL लैंप्स दिए हैं, और ऊपर ही प्लास्टिक की ब्रांडिंग हुई है, जोंक्शन लिखा हुआ है और मोनोग्राम भी बना हुआ है। लाइट के नीचे बात कर ली जाए तो प्लास्टिक का मडगार्ड दिया हुआ है, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और इसका मटेरियल बहुत अच्छा है। दूसरी तरफ नीचे आ जाए तो फ्रंट टायर की बात कर ली जाए तो 187 का टायर यूज़ हुआ है और फ्रंट पर डिस्क ब्रेक भी लगी हुई है। मीटर क्लस्टर की तरफ चलते हैं तो डिजिटल मीटर दिया हुआ है, साथ ही RPM मीटर है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। फ्यूल इंडिकेटर भी दिया हुआ है और इसके अलावा इसके साथ गियर इंडिकेटर भी दिया हुआ है। किलोमीटर पर आवर की भी आ रहा है। डिफरेंट मोड्स हैं इसके मीटर में, साथ चार्जिंग पोर्ट भी दी हुई है, क्योंकि ये टूरिंग बाइक है तो इसमें चार्जिंग पोर्ट भी बहुत अच्छी फैसिलिटी है और बहुत ही अच्छा मीटर है और कलर भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। ग्रिप्स की बात कर ली जाए तो राइट साइड पे किल स्विच दिया हुआ है आपको, लाइट ऑन ऑफ, और साथ के साथ सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन है। और लेफ़्ट साइड पे देखा जाए तो हाई लो लाइट है, साथ के साथ गियर इंडिकेटर है और हॉर्न का बटन है, और इसके अलावा नीचे चौक भी दी हुई है कि इन केस अगर बाइक स्टार्ट ना हो रही हो तो चौक इस्तेमाल कर ली जाए। तो फ्यूल टैंक की बात कर ली जाए तो इसमें 14 to 15 लीटर पेट्रोल आराम से आ सकता है। बहुत ही अच्छी शेप, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन दिया हुआ फ्यूल टैंक का, और सीट के साथ जो उसकी फ़िटिंग है वो बहुत ही अच्छी है। दो बंदे सीट पे आराम से ट्रैवल कर सकते हैं। सस्पेंशन की बात करते जाएं तो इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक शॉक्स यूज़ हुए हैं, जो कि बहुत ही कमाल सस्पेंशन है और ख़ास तौर पे ऑफ रोडिंग के लिए तो बहुत ही कमाल सस्पेंशन है। की बात की जाए तो इसमें 6 गियर्स हैं, एक आगे बाकी पीछे रिवर्स शिफ्ट सिस्टम है। बैक पे बात कर ली जाए तो डिस्क ब्रेक इधर भी यूज़ हो रही है, और बैक टायर के साइज़ की बात की जाए तो 120/80/17 का टायर यूज़ हुआ है।
कि आपको पता है कि ये एक टूरिंग बाइक है, तो इसमें पीछे दोनों साइड्स पे और एक ऊपर बॉक्स दिया हुआ है जो इजीली आप उसमें अपना सामान लेके जा सकते हैं। स्टोरेज बॉक्स दिए हैं दोनों तरफ। आगे चलते हैं साउंड टेस्ट की तरफ, आपको इसका साउंड चेक करवाते हैं। ये था आज का रिव्यू। इंशाल्लाह आपसे अगली एपिसोड में मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।